ପ୍ରଭୁଙ୍କର ମହାନାମର ଧନ୍ୟବାଦ ହଉ। ଆଜି ଆମେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବାକ୍ୟରୁ ଯେଉଁ ଅଂଶଟି ପାଠ କରିଛୁ, ଯାକୁବ ତାର ଏକ ଅଧ୍ୟାୟ, ଆମେ ତେର ପଦରୁ ଅଠର ପଦର ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପାଠ କରିଛୁ। ଆଉ ଆମେ ଅନେକ ଥର ହୁଏତ ଯାକୁବଙ୍କର ପୁସ୍ତକ ପାଠ କରିଛୁ। ଆଉ ଏଇ ପୁସ୍ତକଟି ଅତି ବ୍ୟବହାରିକ ପୁସ୍ତକ ଅଟେ, କାରଣ ବିଶ୍ୱାସୀର ଜୀବନରେ, ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନରେ ସେ ଯେଉଁ ସମସ୍ତ ପରିସ୍ଥିତି ମଧ୍ୟ ଦେଇ ଯାଇଥାଏ ଏବଂ ସେ କିପରି ଏ ଜଗତରେ ବିଜୟ ଲାଭ କରିବ, ବିଜୟ ଜୀବନ କାଟିବ, ଏ ପୁସ୍ତକରେ ତାହା ଲିଖିତ ଅଛି। ଏଇ ଗୀର୍ଜାଗୃହରେ ଆମେ ଯେତେଜଣ ବସିଛୁ, ଆମେ ସମସ୍ତେ ଏ ଜଗତର ବିଭିନ୍ନ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରଲୋଭନ ମଧ୍ୟ ଦେଇ ଆମେ ଗତି କରିଥାଉ। କ୍ଲେଶ ମଧ୍ୟ ଦେଇ ଗତି କଲାବେଳେ ଜଣେ ପରିପକ୍ୱ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ବିଶ୍ୱାସୀ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ରକ୍ଷା କରିଥାଏ। କେତେକ ସମୟରେ କ୍ଲେଶ ଗୁଡ଼ିକ ବାହ୍ୟିକ ପରୀକ୍ଷା ରୂପେ ଆସିଥାଏ, ଆଉ କେତେକ ସମୟରେ ସେଗୁଡ଼ିକ ଆମର ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରଲୋଭନ ହୋଇଥାଏ। କ୍ଲେଶ ଗୁଡ଼ିକ ହୁଏତ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରେରିତ ପରୀକ୍ଷା ହୋଇପାରେ, କିମ୍ବା ସେଗୁଡ଼ିକ ଶୈତାନର ପ୍ରଲୋଭନ ଏବଂ ଆମମାନଙ୍କର ପତିତ ପ୍ରକୃତିର ପ୍ରବୃତ୍ତି ହୋଇପାରେ। ଏହି ପାଠ୍ୟାଂଶରେ ଆମେ ଯାକୁବ କ୍ଲେଶର ଦ୍ୱିତୀୟ ଅବସ୍ଥା, ଯାହା ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରଲୋଭନ ଉପରେ ସେ ଆଲୋଚନା କରନ୍ତି। ଏବେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠେ ଯେ ଯାକୁବ ଏ ଦୁଇଟି ବିଷୟକୁ କାହିଁକି ଏକାଠି କଲେ, ବାହ୍ୟ ପରୀକ୍ଷା ଓ ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରଲୋଭନ ମଧ୍ୟରେ କି ପ୍ରକାର ସମ୍ପର୍କ ଅଛି? ନା, ତା'ର ସରଳ ଉତ୍ତର ହେଉଛି, ଯଦି ଆମେ ଯତ୍ନବାନ ନ ହେଉ ତେବେ ବାହ୍ୟ ପରୀକ୍ଷା ଧୀରେ ଧୀରେ ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରଲୋଭନରେ ପରିଣତ ହୋଇପାରେ। ଯେଉଁ ପରୀକ୍ଷା ଗୁଡ଼ିକ ବାହାରୁ ଆସିଛି ତାହା ଧୀରେ ଧୀରେ ଆମମାନଙ୍କର ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ପ୍ରଲୋଭନରେ ପରିଣତ ହୋଇପାରେ। ଆମର ପରିସ୍ଥିତି କଷ୍ଟକର ଥିବାବେଳେ ଆମେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଅଭିଯୋଗ ଆଣିପାରୁ, ଆମ ପ୍ରତି ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପ୍ରେମକୁ ଆମେ ସନ୍ଦେହ କରିପାରୁ, ଏପରିକି ତାଙ୍କର ଇଚ୍ଛାକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିରୋଧ କରୁ। ଏହି କଷ୍ଟକର ପରିସ୍ଥିତି ରକ୍ଷା ପାଇବା ନିମନ୍ତେ ଶୈତାନ ଆମମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କରିଥାଏ, ଏକ ସହଜ ସୁଯୋଗ ଆଣେ, ଆଉ ଏହି ସୁଯୋଗ ହେଉଛି ପ୍ରଲୋଭନ। ବାଇବଲରେ ଅନେକ ସତ୍ୟ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ସବୁ ଅଛି। ଅବ୍ରାହମ ଯେତେବେଳେ କିଣାନ ଦେଶରେ ପହଞ୍ଚିଲେ, ଆଉ ଏକ ଦୁର୍ଭିକ୍ଷର ସମ୍ମୁଖୀନ ସେ ହେଲେ, ଲୋକମାନଙ୍କର ନିମନ୍ତେ, ଗୃହପାଳିତ ପଶୁପକ୍ଷୀମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ସେ ଯତ୍ନ ନେଇପାରିଲେ ନାହିଁ। ନା, ଏପରି ସମୟରେ ଏହା ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ପ୍ରମାଣିତ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଏହି ସମସ୍ୟା, ଏହି ଦୁଃଖ ଏକ ସୁଯୋଗ ଆଣିଦେଇଥିଲା। ମାତ୍ର ଅବ୍ରାହମ ଏହାକୁ ପ୍ରଲୋଭନରେ ପରିଣତ କଲେ ଏବଂ ମିଶର ଦେଶକୁ ଚାଲିଗଲେ। ଅବ୍ରାହମକୁ ବାଧ୍ୟତା ଶିକ୍ଷା ଦେଇ ତାଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ ଯୁକ୍ତ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଈଶ୍ୱର ତାଙ୍କୁ ପରିଷ୍କୃତ କରିବା ପାଇଁ ଆବଶ୍ୟକ ଥିଲା। ଯେଉଁ ସମୟରେ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ପ୍ରାନ୍ତରରେ ଭ୍ରମଣ କରୁଥିଲେ, ସେମାନେ ଅନେକ ପରୀକ୍ଷାକୁ ପ୍ରଲୋଭନରେ ପରିଣତ କଲେ ଏବଂ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର କ୍ରୋଧର ଆଉ ସେମାନେ ଶିକାର ହୋଇଥିଲେ। ମିଶର ଦେଶରୁ ଉଦ୍ଧାର ପାଇଲା ପରେ ସେମାନେ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ତିନି ଦିନ ବାଟ ଯାଇଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କର ଜଳର କଷ୍ଟକୁ ସେମାନେ ଉପଲବ୍ଧି କଲେ, ଆଉ ସେମାନେ ଜଳ ପାଇଲେ ନାହିଁ। ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ଜଳ ପାଇଲେ ନାହିଁ, ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନରେ ସେମାନେ ଜଳ ପାଇଲେ, ଆଉ ସେ ଜଳର ଅତିକ୍ତତା ହେତୁ ସେମାନେ ପାନ କରିପାରିଲେ ନାହିଁ। ତତ୍କ୍ଷଣାତ୍ ସେମାନେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଦାୟୀ କଲେ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଦାୟୀ କଲେ, ସେମାନେ ପରୀକ୍ଷାକୁ ପ୍ରଲୋଭନରେ ପରିଣତ କଲେ। ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ, ଆମେ ମଧ୍ୟ ଈଶ୍ୱର ଯେତେବେଳେ ଆମମାନଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ବିଭିନ୍ନ ପରୀକ୍ଷା ଦିଅନ୍ତି, ପରୀକ୍ଷା ମଧ୍ୟ ଯିବାକୁ ଦିଅନ୍ତି, ଆମର ପରୀକ୍ଷାକୁ ଆମେ ପ୍ରଲୋଭନରେ ପରିଣତ କରିଥାଉ ଏବଂ ସେ ପ୍ରଲୋଭନରେ ଆମେ ପତିତ ହୋଇ ଆମେ ପରାଜିତ ହୋଇଥାଉ। ଆମେ ପ୍ରଲୋଭନ ଆଡ଼କୁ ଆକର୍ଷିତ ହେଉ, ଏହା ଈଶ୍ୱର ଚାହାନ୍ତି ନାହିଁ। ତଥାପି ପ୍ରଲୋଭନର ଅନୁଭବରୁ ଆମକୁ
वंचित करिबक मध्य से चाहते ना जदि आम परिपक्व होगा चाहूँ कारण जाकोब पुस्तक परिपक्व होगा निम्ते एक आह्वान पुस्तक अटे जदि आम परिपक्व होगा चाहूँ तेबे आम को परीक्षा प्रलोभन सम्मुखीन होगाक हम ये जगत में कौन से साधु नहांती कौन से विश्वास नहांती जो मान जीवन में परीक्षा प्रलोभन मध्य से आपण जदि ख्रीष्ट विश्वासी ताहले आपण अनेक परीक्षा प्रलोभन मध्य दे जीवक हम आज आम प्रभु वाक्य कथा देखा आठ जाकोब कहते प्रलोभन उपरे विजय लाभ करने को हेले आमको तीनोटी विषय ध्यान देवाक नितांत आवश्यक आनोटे विषय मुझे निकट में रखापी इच्छा करुच्ची तेर पदर आपड़ जदि षोल पद पढ़े आठ आप देखिए जे ईश्वर विचार उपरे आम को ध्यान देवाक हम ईश्वर विचार जदिओ एक नकारात्मक मार्ग अटे मात्र अति गुरुत्वपूर्ण अटे जाकोब कहले सम्मुख को दृष्टिपात कर आ देख पापर परिणत कौन पापर परिणत होची मृत्यु प्रलोभन निमंते आम ईश्वर को दायी करें ईश्वर कहीं मत से स्थान रखिले ईश्वर कहीं मत से अवस्था रखिले अनेक समय जो आम आदम हवां विषय पाठ करूँ आम एक प्रश्न करश्वर कहीं आउसे सदसद ज्ञानदायक वृक्ष को से उद्यान मध्यस्थान रखिले ईश्वर कहीं गचरे फल दे से गचर फल कहीं आकर्षण कला अनेक प्रश्न आम कर ना प्रलोभन निमंत आम ईश्वर को केवेले दायी करें से ये पवित्र जे से प्रलोभित हमें ना से पवित्र से प्रलोभित हमें ना से ये प्रेममय जे से क्या प्रलोभित करते ना ईश्वर मान परीक्षा करती ईश्वर मान परीक्षा करती से अब्राहम को परीक्षा करें देख आम आमर परीक्षा को प्रलोभन रे आमे परिणत नक जीपर विजय हवा एवं प्रश्न जे प्रलोभन कौन व्हाट इज टेम्पटेशन प्रलोभन हूँ एक उत्तम विषय को मंद उपाय भूल मार्ग रे ईश्वर को इच्छा विरुद्ध रे संपादन करने को सुजोग सृष्टि करवा प्रलोभन एक उत्तम विषय को मंद उपाय भूल मार्ग रे ईश्वर इच्छा विरुद्ध रे ताको कार्यकारी करिबा सुजोग सृष्टि करिबा उचि प्रलोभन तले परीक्षा रे उत्तीर्ण हबा को इच्छा करिबा कौन भूल अटे कि जो छात्र छात्री माने आज परीक्षा देछंती बा जो माने अतीत रे परीक्षा देथिले से माने परीक्षा रे उत्तीर्ण हबा पई इच्छा करिबा कौन भूल विषय कि कदापि भूल विषय नुहे किंतु कॉपी करिवार प्रलोभन हेउचि एक विषय जाकि भूल विषय अटे कॉपी करिबा प्रलोभन हेउचि एक उत्तम विषय को संपादन करिबा निमन्ते एक भूल मार्गर सुजोग नेबा ना भोजन करिबा भूल विषय नुहे आमे समस्ते बचापी खाई था समस्त भोजन करशा करते भोजन करीर्जाघर को आोजन करवा एक खराब विषय नुहे खाद्य ग्रहण करवा खराब विषय नुहे किंतु एमते भोजन करने निम्ते जब खाद्य चोरी करा भूल विषय अटे यद्वारा आप निजक प्रलोभित कर आमे पाप को एक गोटे एकक कार्य बोली धरी नहीं था किंतु परमेश्वर पाप को एक प्रक्रिया भाव रे आउ से देखती सीन इज अ प्रोसेस आदम पापर एक कार्य कले मात्र आम देखूर से गोटे कार्य समग्र मानव जाति उपरे पाप मृत्यु एवं विचार को टाणी आणला जाकोब पापर ए प्रक्रिया को चारिटी भाव में वर्णना करती आदि आम देखा तार एक अध्यायर चौदह पद देखु एक अध्यायर चौदह पदर जाकोब एक कथा कहती
किंतु प्रत्येक लोक अपना कामना द्वारा आकर्षित वो प्रवंचित हो परीक्षित हुए। कामना लालसा, कामनार अर्थ जेकोसी प्रकार लालसा या केवल जौन इच्छा नुहे। अनेक समय पद पढ़ा समय आम भाव कामना कले केवल जौन इच्छा न जौन इच्छा केवल नुहे। जीवन रे आम जीवन रे जिते समस्त साधारण इच्छा रही समस्त इच्छा ईश्वर प्रदत्त अटे। आम जो समस्त इच्छा आम को प्रभु ईश्वर द्वारा दि जा समस्त इच्छा उत्तम अटे। खाद्य ग्रहण करिवार इच्छा, विश्राम नेबार इच्छा, एपरिक जौन इच्छा मध्य ईश्वर प्रदत्त अटे। सेगुड़ी मानकर मध्य पाप प्रवृत्ति जाग्रत करती ना आम इच्छा बिना बंची पारिबा ना। कारण आम जदि जड़े लोक जदि खाइबा छाड़ीदब तार खाइबा इच्छा रहिबो नै से केते दिन बंचिब। जड़े लोक जदि पीबा इच्छा छाड़ीदब ताले से केते दिन पृथ्वी रे बंची पारिबो। जड़े लोक जदि सबुबेले खाली कार्य करुथिबो तार विश्राम नेबार इच्छा नै से मते रोगणाय पड़िबो आउ से बेसी दिन बंची पारिबो नै। मात्र जेते बेले ए ईश्वर दत्त इच्छा को आमने ईश्वर को इच्छा विरुद्ध रे ईश्वर इच्छा बाहर संतुष्ट करने को चेष्टा करते पाप ईश्वर जो समय इच्छा मान को ईश्वर ईश्वर दत्त इच्छा को जेते बेले ईश्वर इच्छा बहिर्भूत कार्य मान करते विपद रे पड़ी था। भोजन करिबा एक साधारण लालसा अटे किंतु पेटुकता पाप अटे। विश्राम नेबा शयन करिबा एक साधारण शरीर इच्छा अटे किंतु अलस्वामी पाप अटे। केतक लोक माने निजर इच्छा को पूर्ण नकरी सेगुड़िक को मारी दे आत्मिक हबा को चेष्टा करिथांते। समानकर इच्छा को दमन करी समानकर कामना बासना को दमन करी आउ समाने निज को आत्मिक बोली परिचित हवा पई समाने चाहि थांती। जीवन रो मौलिक इच्छा गुड़ी को ता बाष्प यंत्र पूरी बाष्प बोली ई बाष्प जीवन रो इंजन को चलई थाए। बाष्प बाहरिबा बंद हो गले शक्ति मेलिबा बंद हो जाए। आउ जदि बाष्प को नियंत्रण नकरी निज बाटे चलने को दिया जाए तबे ता इंजन को ध्वंस आड़ को नहीं जीव। कौन सी प्रतारणा प्रलोभन भाव में दृश्यमान हो न थाए। शैतान जिते समस्त प्रतारणा मनुष्य मान निकट को आनी आमान को निकट को आने ता केबे मध्यो प्रलोभन भावरे दृश्यमान होइ न थाए। एहा प्रकृत स्वरूप ठारो आउरी अधिक लोभनीय देखा जाए। प्रकृत रे ता सत्य जेते बेले हवा से वृक्षर फल को देखिला वाक्य लेखा अछि नयनर लोभजनक ना से बगीचा रे कोन आउ कौन सी गछर फल नथिला जो गच्छर फल खाई से तृप्त हो पारि थांते समानकर क्षुधा को मेंटे पारि थांते। केवल से निर्दिष्ट वृक्ष से निर्दिष्ट वृक्षर फल को देखी आउ देखे वाक्य लेखा अछि जे नयनर लोभजनक ता एते आकर्षणीय थिला जे ता प्रकृत रे आउ ता प्रलोभन रो विषय बोली जणा पड़ नथिला। लोटो जेते बेले जर्दनर से सेचित समतल भूमि को देखिले अनै देखिले परमेश्वर को उद्यान पर देखिले आउ लोटो कौन कले ना से सोदोम आड़ को गले। लोटो जदि जानी थांते या प्रलोभन रो विषय आउ से स्थान को गले विपद अछि तांको परिवार पई विपद अछि ताहले हुए तो लोटो सोदोम को जाई न थांते। दाऊद को जदि आमे देखु दाऊद जदि या जानी थांते जे तांकर जा किछि से कार्य करिवे सेगुडी को एक शिशुर मृत्यु
एक उत्तम योद्धार मृत्यु एक कन्यार भ्रष्टता एक प्रतिभाशी स्त्री व्यभिचार से केबे मध्ये ए कार्य करते कारण ताते आकर्षण कला प्रभु जितेबाड़ आमान जीवन में परीक्षा दिंती आ परीक्षा आमान को यहपरी भाव प्रलोभन आड़क कड़े नहीं था कारण पापर परिणाम को देखापी फांद बाधा सृष्टि करें जैकब आउ एक लिखते एक अध्याय पंदर पदरे अबाध्यता तापर कामना गर्भधारण कर पाप प्रवेश करे पुणी पाप पूर्ण मात्र बुद्धि पाई मृत्यु को जन्म दिए ख्रीष्टीय जीवन केबे मध्य अनुभव विषय नही ताहा इच्छार विषय ही थाए फीलिंग्स अनेक समय ख्रीष्ट विश्वासी भाव आमकर अनुभव उपर निर्भर कर आज जदि भल लगलानी तेल बाइबल पढ़ला पढ़वा ना आज जदि भल लगलानी जब भल लगुच बाइबल पढ़वा बेले बेले आम फिलिंगस ख्रीटा नहीं था आपण के सब अनुभव उपर निर्भर करें फिलिंगस निर्भर करें आम देख जे पंदर अध्याय पंदर पदर एक देख तापर कामना गर्भधारण कर पाप प्रसव कै पुणी पाप पूर्ण मात्रा वृद्धि पाई मृत्यु को जन्म दिए प्रलोभन संपूर्ण हवा बेले प्रलोभित विषय पर दृष्टि फेराई पापर परिणाम गुड़िक दृष्टिपात करने ईश्वर मान को आह्वान दिंती कारण ईश्वर विचार पापर वेतन मृत्यु अटे पापर वेतन मृत्यु अटे से प्रिय प्रभु लोक मैंने आज जदि आम प्रलोभन विजय लाभ करने चाहू प्रथम विषय ईश्वरंकर विचार उपरे ध्यान दियंतु कंसीडर गॉड्स जजमेंट ईश्वरंकर विचार ईश्वर विचार रखिछंती आ से जदियो पापर विचार करिछंती किंतु जो माने मन परिवर्तन करिवे नै अनुताप करिवे नै से पापर वशवर्ती हेबे प्रलोभन वशवर्ती हेबे समान प्रति ईश्वरंकर विचार अछि आ पापर वेतन मृत्यु अटे द्वितीय विषय आमे प्रलोभन उपरे किपरि जयलाभ करबा को परिबा किपरी प्रलोभन को नियंत्रण कर द्वितीय विषय जहाँकि सतर पदरे लेखा अच्छी सतर पद एक लिखा अच्छी समस्त उत्तम दान वो समस्त सिद्ध बर ऊर्धर आगत ज्योतिर्गुण पितांक आसे जहाँ ठारे कौन सी परिवर्तन बा लेश मात्र विकार ना द्वितीय विषय जे आम ध्यान करवाला ईश्वरंकर उत्तमता उपरे विवेचना करंतु जेते बड़े आपण प्रलोभन सम्मुखीन होती परीक्षार सम्मुखीन होती से समय ईश्वरंकर उत्तमता को विवेचना करंतु ईश्वरंकर उत्तमता को ध्यान करंतु आमर शत्रु सैतान से एक ट्रिक व्यवहार करे आउसे आमानकर दुख कष्ट समय आमानकर क्लेशर समय आमानकर परीक्षार समय आमानकर प्रलोभन समय एक जे ईश्वर तुमको भल पाती ना एक आम कान आसी कही था ईश्वर तुम विषय से जत्नवान नुहति ईश्वर तुम प्रति मनोजोगी नुहति ईश्वर तुम विषय किसी चिंता करना तुम्हें एत गिर्जा जाऊ ये बाइबल पढ़ुच एत प्रार्थना करुच एत दान दौच एत सब करते ट्राक्स बांटुच ईश्वर तुम विषय कौन विषय मनोजोगी नुहति जदि तुम विषय ईश्वर मनोजोगी होता तुम पर घटे न था तुम जीवन यहाँ घटे न था तुम्हें यह पाई था तुम जीवन यह था शैतान फुसफुस करी आम कान रे कही थाए शैतान शैतान गोटे ट्रिक से दिन हबाक मध्य शैतान आसी कहला आगो एक सत्य परमेश्वर तुमको उद्यान गच वृक्षर फल खाइबा पे मना कर सत्य शैतान से जीशु को मध्य क्षुदा परे प्रश्न करी पचारे जदि तुमर पिता तुमको भल पाती तेबे तुम्हें कहीं क्षुदित अट जदि तुमर पिता तुमको भल पाती तुम्हें कहीं क्षुदित अच
तुम पाखे जो शक्ति अच्छी से शक्ति को तुम कहीं व्यवहार करना तुम्हें जदि ईश्वर पुत्र ताले पत्थर को रोटी होगा आज्ञा दियो कहीं भोकिला अच कि प्रभु जीशु से विजय परमेश्वर आउ प्रभु उत्तर देले मनुष्य केवल रुटी रे बंचे ना ईश्वर उत्तमता हेतु आम प्रलोभन में पड़ न था कारण ईश्वर उत्तमता आम मध्य प्रलोभन मध्य प्राचीर स्वरूप ठिया था जेहेतु ईश्वर उत्तम अटंती आमर आवश्यकता पूर्ण करने निम्ते आउ कहार साहाज्यर आवश्यकता ना शैतान साहाज्यर आवश्यकता ना यह बड़ अधिक श्रेयस्कर जदि आम ईश्वर इच्छा रे क्षुधित रहो या जदि ईश्वर इच्छा आम को क्षुधित रही तृषित रही आम को कष्ट दुख दे जीवापी आम आम सब श्रेयस्कर हम अन्य कौन सी साहाज्य नहीं अन्य कौन सी व्यक्तिर साहाज्य नहीं से परिस्थितर बुकड़ा परिवर्ते या ईश्वर जदि इच्छा ताहले से दुखरे रहिबा बरंच श्रेयस्कर अटे आउ आदम हवा से माने कौन कले परमेश्वर उत्तमता को संदेह कले जेते माने परमेश्वर उत्तमता को संदेह करबा को आरंभ करू शैतान प्रस्तावप्रति माने आकृष्ट हवा को आरंभ करू परमेश्वर उपस्थित उत्तमता को जो मैंने देखी पारंती नहीं निम्ते प्रलोभन रास्ता ओसारिया जाए सहज हो जाए एवं ईश्वर उत्तमता विषय जाकुब चार तथ्य आर चिटावर दिये आता ईश्वर केवल उत्तम दान सब दे पारती ईश्वर व्यक्तित्व तो आउ कई उत्तम दान दे पारते ना केवल उत्तम विषय उत्तम दान केवल ऊर्ध रास्ता लेखा अच्छी समस्त उत्तम दान और समस्त सिद्ध बर ऊर्धर अर्थात ज्योतिर्गुण पिता आसे उत्तम दान सब केवल परमेश्वर आसे ये जगत में प्रत्येक उत्तम विषय सदाप्रभु आसे जदि यह ईश्वर आसी ना तेब ता उत्तम नुहे अन समय विशेषकर जो युवा पु झी मैंने बहुत करने प्रस्तुत हो पितामाता माने समान पु झी मान को विवाह विवाह करने योजनार अच्छा से मैंने एक उत्तम पात्री खोजते उत्तम पात्र खोजते आपर एक लंबा तालिका प्रस्तुत करे से पात्र पात्री इ परमेश्वर वाक्य आम कथा देखु समस्त उत्तम विषय उत्तम दान ईश्वर आसी थाए अनेक समय आम निजर ज्ञान बुद्धि आम सबकि प्रयोग कर आम जितेबले एक उत्तम बहु को घर को आणु बा उत्तम घर बोली जो जो घर झी दे बेले बेले उत्तम हो न था छमास उत्तम थाए छमास सर्वोत्तम हो जाए किंतु मन रखु जे समस्त उत्तम दान परमेश्वर आसे द्वितीय आम परमेश्वर बाक्य जाकुब ये तथ्य दिखती ईश्वर दान देवार पंथा बा शैली उत्तम अटे दान देवा उत्तम कार्य अटे अनेक प्रेम नक दान दिखती आज हुए तो आपण अनेक भिकारी को गिर्जार रोड साइड जो भिकारी मैंने बस हुए तो आप दान दे आसी यार अर्थ नुहे जी आप बहुत प्रेम करते आपको टंके दी टंका देकर आसिले आम प्रेम बिना दान दे पारू कि परमेश्वर से मानक प्रेम करती आ प्रेम करती उत्तम दान दिखती ईश्वर दान से कौन करती से निरंतर निरविच्छिन्न से मान को दियंती से निरंतर दियंती चतुर्थ रे आम एक कथा देखु
ଈଶ୍ୱର କେବେ ବଦଳି ଯାଆନ୍ତି ନାହିଁ। ଲେଖା ଅଛି ତାଙ୍କର କୌଣସି ଯାଆଙ୍କ ଠାରେ କୌଣସି ପରିବର୍ତ୍ତନ ନାହିଁ, ସେ କେବେ ବଦଳି ଯାଆନ୍ତି ନାହିଁ। ମନୁଷ୍ୟମାନେ ବଦଳି ଯାଆନ୍ତି, ପରିବାର ଲୋକମାନେ ବଦଳି ଯାଆନ୍ତି, ମଣ୍ଡଳୀ ଲୋକମାନେ ବଦଳି ଯାଆନ୍ତି, ଅନେକ ବିଷୟ ପୃଥିବୀରେ ବଦଳି ଯାଏ, କିନ୍ତୁ ଆମମାନଙ୍କର ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଏକ ବିଶେଷ ବିଶେଷତ୍ୱ ହେଲା ସେ କେବେ ବଦଳନ୍ତି ନାହିଁ। ସେ ଯିଏ ଥିଲେ, ଯିଏ ଅଛନ୍ତି ଏବଂ ଯିଏ ଥିବେ, ଆମର ପରମେଶ୍ୱର ଦୟାଳୁ ପରମେଶ୍ୱର। ଅନେକ ସମୟରେ ଆମେ ଆମର ପାପ, ଆମର ଆଚରଣ, ଆମମାନଙ୍କ ସ୍ୱଭାବ ଆମମାନଙ୍କୁ ଏ କଥା ଭାବିବାକୁ ଦେଇଥାଏ ଯେ ମୁଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯାଇପାରିବି ନାହିଁ, କାରଣ ସେ ମୋତେ କ୍ରୋଧ, ମୋ ଉପରେ ତାଙ୍କର କ୍ରୋଧ ସେ ରଖିବେ, ମୋତେ ସେ ଶାସ୍ତି ଦେବେ। ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପାପ କରୁ ଆମର ବିବେକ ଆମମାନଙ୍କୁ ଦଂଶନ କରେ, ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁ ସେତେବେଳେ ଆମମାନଙ୍କ ବିବେକ ଆମମାନଙ୍କୁ ଦୋଷୀ କରେ ଏବଂ ଆମମାନେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରୁ ପଳାୟନ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିଥାଉ। କିନ୍ତୁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଆପଣ ଯଦି ସେହି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ପଳାୟନ କରିବେ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆସିବେ ନାହିଁ, ସେ ପାପ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁ ଦୂରକୁ ନେଇଯିବ। ଆଜି ଅନେକ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଲୋକମାନେ ଆଉ ସେମାନେ ଯେତେବେଳେ ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ସତର୍କ ହେଲେ ନାହିଁ, ସାବଧାନ ହେଲେ ନାହିଁ, ଯେତେବେଳେ ଛୋଟ ପାପ ସେମାନେ କଲେ ଆଉ ସେ ଛୋଟ ପାପକୁ ସେମାନେ ଉପେକ୍ଷା କଲେ, ଆଉ ସେମାନେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ଠାରୁ ଏତେ ଦୂରକୁ ଚାଲିଗଲେ, ଆଉ ସେମାନେ ଆଉ ତାଙ୍କର ଦୂରତ୍ୱକୁ ସେମାନେ ଆଉ ଦେଖିପାରିଲେ ନାହିଁ। ପ୍ରଲୋଭନ ବିରୁଦ୍ଧରେ ପ୍ରଥମ ନାସ୍ତିସୂଚକ ବିଚାରଟେ ତା ହେଉଛି ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବିଚାର, ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଆସ୍ତିସୂଚକ ଭାବରେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଉତ୍ତମତା, ଈଶ୍ୱରଙ୍କୁ ଭୟ କରିବା ଏକ ଉତ୍ତମ ମନୋବୃତ୍ତି, ମାତ୍ର ଏହା ସହିତ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ପ୍ରେମକୁ ସମଭାବରେ ଅନୁଭବ କରିବା ଉଚିତ। ଆପଣ ପରୀକ୍ଷିତ ହେବା ସମୟରେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଉତ୍ତମତା ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନ କ'ଣ ତା ସବୁ ସ୍ମରଣ କରନ୍ତୁ। ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ପରୀକ୍ଷିତ ହେଉଛନ୍ତି, ଯେତେବେଳେ ଆପଣ କଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଦେଇ ଯାଉଛନ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ ଆମମାନଙ୍କର ଇଂରାଜୀରେ ଗୋଟେ ଗୀତ ଅଛି, କାଉଣ୍ଟ ୟୋର୍ ବ୍ଲେସିଂ ନେମ୍ ଦେମ୍ ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍। ତୁମର ଜୀବନର ସମସ୍ତ ଆଶୀର୍ବାଦକୁ ଗୋଟି ଗୋଟି କରି ତୁମେ ଗଣନା କର, ଏହା ତୁମକୁ ଚକିତ କରିବ, ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟମିତ କରିବ ଯେ ତୁମ ଜୀବନରେ ପ୍ରଭୁ ପରମେଶ୍ୱର କ'ଣ କରିଛନ୍ତି। ଅନେକ ସମୟରେ ପ୍ରଭୁ ଆମମାନଙ୍କୁ ଏତେ ଆଶୀର୍ବାଦ କଲେ, ମୁଁ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନ ଏହା କଥା ଦେଖୁ, ଆମେ କୌଣସି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ନିମନ୍ତେ ବା କୌଣସି ବିଶେଷ ବିଷୟ ନିମନ୍ତେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁ, ଆମେ ଅନେକ ଦିନ ଧରି ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁ, ଆଉ ପ୍ରଭୁ ତାହା ଦେଇଦେଲା ପରେ ଗୋଟିଏ ଦିନ ଧନ୍ୟବାଦର ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁ, ତାପରେ କିନ୍ତୁ ଅନେକ ଦିନ ଧରି ଆମେ ତା ପାଇ ନ ପାଇବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରାର୍ଥନା ଜାରି କରିଥାଉ, ଆଉ ପାଇଗଲା ପରେ ଗୋଟିଏ ଦିନ ଧନ୍ୟବାଦର ପ୍ରାର୍ଥନା ବା ସରିଗଲା। ଏତେ ଦିନ ପ୍ରାର୍ଥନା କରି ଆସିଲୁ, କିନ୍ତୁ ଧନ୍ୟବାଦର ପ୍ରାର୍ଥନା ଗୋଟିଏ ଦିନ। ଯଦି କୌଣସି ବିଷୟ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରୁ ପାଇବାର ବାକି ଅଛି, ହୁଏତ ଅନେକ ବିଷୟ ବାକି ଅଛି, ଈଶ୍ୱର ତା ଆପଣଙ୍କୁ ଯୋଗେଇବେ। ତାଙ୍କୁ ଆପଣ ମାଗି ତାଙ୍କଠାରୁ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍ତୁ। ଶୈତାନର ଥୋପ ପ୍ରତି, ପ୍ରଲୋଭନ ପ୍ରତି ସତର୍କ ରୁହନ୍ତୁ। ରାଜା ସାଉଲକୁ ହତ୍ୟା କରିବାକୁ ଏବଂ ନିଜର ନିଜେ ରାଜା ହେବାକୁ, ତାଙ୍କର ରାଜାଭିଷେକକୁ ତ୍ୱରାନ୍ୱିତ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଦାଉଦଙ୍କୁ ଦୁଇଥର ସେ ସୁଯୋଗ ପାଇଥିଲେ, ଦୁଇଥର ସେଥି ନିମନ୍ତେ ପ୍ରଲୋଭିତ ହୋଇ ସୁଯୋଗ ପାଇଥିଲେ, ମାତ୍ର ସେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ସମୟକୁ ଅପେକ୍ଷା କଲେ। ଆପଣ ହୁଏତ କୌଣସି ବିଷୟରେ ବ୍ୟଗ୍ର ହୋଇ ତ୍ୱରାନ୍ୱିତ ହୋଇ ହୁଏତ ପ୍ରଲୋଭିତ ହୋଇ କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟ ଆପଣ କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ତାହା ହୁଏତ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ହୋଇନପାରେ। ଥରେ ଗୋଟେ ମଣ୍ଡଳୀରେ, ସେ ମଣ୍ଡଳୀରେ ସିନିୟର ପାଷ୍ଟର ଏବଂ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପାଷ୍ଟର ଥାନ୍ତି, ଆଉ ସେଇ ମଣ୍ଡଳୀର ସିନିୟର ପାଷ୍ଟରଙ୍କର ରିଟାୟାରମେଣ୍ଟର ବୟସ ସୀମା 65 ବର୍ଷ, ଆଉ ସେ ସିନିୟର ପାଷ୍ଟରଙ୍କର ପରିବାରରେ କିଛି ସମସ୍ୟା ହେଲା, ଆଉ ସେହି ସମୟରେ ତାଙ୍କ ତଳେ ଯେଉଁ ଜୁନିୟର ପାଷ୍ଟର ଥିଲେ ସେ ସିନିୟର ପାଷ୍ଟର ହେବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କଲେ, ଆଉ କ'ଣ କଲେ ନା ସିନିୟର ପାଷ୍ଟର ଆଉ 3 ବର୍ଷ ପରେ ସେ ତାଙ୍କର ପୋଷ୍ଟରୁ ରିଟାୟାର କରିଥାନ୍ତେ, ମାତ୍ର ସେ ଏ ପ୍ରକାର କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଯେ ଏ ସିନିୟର ପାଷ୍ଟର
से पोस्ट न छाड़ा पर्यंत ये जूनियर ही रही है से चाहिए लोक मान प्रकार भाव से मतलब जहाँफल से मैंने कौन कर मंडली सीनियर पास्टर को कहे ना यथर आप रिटायर रिटायर प्रकार करा गला कि जूनियर पास्टर भूली गले आउ पांच वर्ष पर रिटायर हे कारण जो बयस सीमा पास्टर निम्ते लागू कर 65 वर्ष वर्तमान से कौन कले वर्तमान यांकर बयस 65 वर्ष को 60 वर्ष करदे जो 60 वर्ष करदे बर्तमान आंकर आउ पांच वर्ष पर पुणी 60 वर्ष पूरी जाऊँ ये सीनियर पास्टर हेले सत बेसी दिन हो पारे ना बेसी वर्ष हो पारे ना कारण यांकर 60 वर्ष आसीगला आज जो 60 वर्ष आसीगला से चेष्टा कले पुणी थे आउ थे कौन है ना तांकर बयस को एक्सटेंड करने पार्लानी दाऊद राजा मध्य ए प्रकार प्रलोभित होते प्रिय बंधुगण आम जीवन में जदि आम प्रलोभित होकर तरबरिया भाव में कौन से निष्पत्ति नहीं था आता कौन करे आम जीवन में आमान दुख आनी थाए समस्या आनी थाए आम पराजित होता प्रलोभ रूप से विजय लाभ करने तृतीय विषय जहाँकि आम प्रभु पाखे कथा देखो तार हूँ 18 पद एक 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 पर्वर 18 पद आम जेपरी ताक सुष्ट विषय मान एक प्रकार प्रथम फल स्वरूप होमते से अपना इच्छा अनुसार सत्य वाक्य द्वारा आम मान को जन्म देले ईश्वर याकूब मानक एक कहते अंतर्नीत ईश्वर ऐश्वरिक प्रकृति को विवेचना कर प्रथम से एक कहते ईश्वर कहते सम्मुख को निरीक्षण कर विचार अच्छी सावधान द्वितीय से कहते चतुर्दिग को निरीक्षण कर वो देख मु तुमको केते प्रेम करे एवं तृतीय ईश्वर कहते निज प्रति निरीक्षण कर तुम्हें ऊर्धर जात प्रत्येक परित्राण प्राप्त विश्वासी विश्वासिनी आम ऊर्धर जात अटु आम ऐश्वरिक स्वभाव को धारण करें ऐश्वरिक स्वभाव को धारण करीशुख्रीष्ट को विश्वास करीशुख्रीष्ट जो आम हृदय अच्छा आपको आम अनुभव करूँ अनेक समय ये अनुभव आम परित्याग करें जे ऐश्वरिक स्वभाव अधिकारी आम जे परित्राण प्राप्त विश्वासी आम जे आत्मार परिपूर्ण विश्वासी एक आम भूली जाइ था जितेबाला आम सम्मुखें कौन आह्वानमूलक प्रतिजोगितामूलक कौन विषय आसे प्रलोभन आसे से ही समय आम भूली जाऊ आम किए आमर निजर परिचय को आम भूली जाऊ आम जे ख्रीष्ट विश्वासी आम जे प्रभुंकर लोक आम जे परित्राण प्राप्त लोक आम जे पवित्र लोक आम जे आत्मा प्राप्त लोक से कथा को आम भूली जाऊ शैतान ताही चाहे प्रभु कहते तुम्हें ऐश्वरिक स्वभाव जे धारण करिअछ ये अनुभव कर देख से जौन तार प्रथम जौन तीन पर्व न पदरे एक कथा लिखा अच्छी जे के ईश्वर ठार जात से पाप करे ना कारण ईश्वर बीज ताठारे रहे आज ईश्वर ठार जात हेबर से ईश्वर ठार जात हेबर पाप कर पारे ना जे ईश्वर ठारे जात से पाप करी चाले नाही ईश्वर बीजर अर्थ है विश्वास मध्य ऐश्वरिक जीवन प्रिय प्रभु लोक मैंने आम जो प्रभु ख्रीष्ट को निज जीवन ग्रहण कलु आमर स्वभाव परिवर्तन हला आम ऐश्वरिक स्वभाव अंशी हलु ईश्वर मान स्वभाव को परिवर्तन कले आम पुरातन स्वभाव जीवन जापन करूना कारण प्रभु पाखे कथा लिखा अच्छी एणु जदि कई ख्रीष्टों ठारे अच्छी अर्थात ख्रीष्टों स्वभाव जहाँ ठारे अच्छी पुरातन स्वभाव लोप पाई अच्छी पुरातन विषय सब लोप पाई अच्छी आ देख सब नुआ हो ईश्वर बीज ताठारे अच्छी नूतन जन्म आर गुण मध्य आम देखो ये नूतन जन्म जहाँ मैंने पाइ ये ऐश्वरिक
या शारीरिक नुहे से प्रभु जीशु आहनतार जौनतार एक अध्याय बार पद रे एक मैंने देखो जिते लोक ठारे विश्वास कले अथा जो मैंने नाम ग्रहण कले विश्वास कले से समस्त को ईश्वर संतान हवा निम्ते अधिकार दे आता लिखा अच्छी से मैंने रक्त मंसरु जात हेले ना तेर पदरे एक कथा लिखा अच्छी से मैंने रक्त रु शरीर इच्छा रु अभाव मनुष्य इच्छा रु जात हेले ना बर ईश्वर ठारु जात हेले ऐश्वरिक स्वभाव से मैंने धारण करती जो मैंने ईश्वर ठारु जात होती ऐश्वरिक स्वभाव ये मनुष्य कार्य नुहे या पवित्र आत्मा कार्य या अनुग्रह पूर्ण यह आमर प्राप्य विषय नुहे ऐश्वरिक स्वभाव को दाबी करिवार विषय नुहे या आम निज ठर हो ना या मान क्रियाकर्मर विषय नुहे आज पृथ्वी में अनेक मंडली अच्छी जो मंडली पालक मान विभिन्न प्रकार पोशाक अच्छी गोड़ रु मुंड पर्यंत पोशाक परिधान कर साधारण कांग्रेगेशन मेंबर ठर भिन्न देखा जाती जे भी देखिले चिन्हे जे पास्टर बा प्रीस्ट बा जाजक कि बिशप लोक चिन्ही पारे किंतु आम जे ईश्वर अनुग्रह परित्राण पाइचु या ईश्वर वाक्य द्वारा ही अच्छी जीशु ख्रीष्ट द्वारा विश्वास करवा द्वारा जो वाक्य आम विश्वास कलु कारण प्रभु से कहले मंसरु जहा जात ताहा मंस पुणी आत्मारु जहा जात ताहा आत्मा अटे यह संभव एवं सर्वोत्कृष्ट जन्म जो जन्म आम पाइलु आखा अच्छी तांकर सृष्टि प्रथम जात फल लेखा अच्छी जे एक प्रकार प्रथम फल स्वरूपे पुरातन नियम लोक मैंने जीवदी लोक मैंने बाध्यतार जीवन को उत्सर्गत जीवन को से मनोभाव को परिप्रकाश करने को जाई से मानकर प्रथम फल प्रथम जात फल को ईश्वर निकट को नैवेद्य स्वरूप आणुले ख्रीष्ट विश्वास समग्र विश्व ईश्वर सृष्टि अति उच्चतर एवं उत्कृष्टतर अटंती ख्रीष्ट विश्वास भाव आम प्रभुंकर दृष्टि अति उच्चतर एवं उत्कृष्टतर अटू एवं आम ईश्वर प्रकृतिर अंश विशेष अटू जेतळे मैं शैतान रो शिकार हो प्रलोभन रो शिकार हो पापर लालसा को जेतळे आम जाग्रत करू सेतबेले आमर गौरव हानि हुए आमान को परमेश्वर गौरव रे बाधा से परमेश्वर दुख पाती ए उत्कृष्टतर जीवन अर्थ होची एक उत्कृष्ट जीवन नूतन जन्म उत्कृष्टतर जीवन किंतु नूतन जीवन मध्य उत्कृष्ट जीवन अटे ए हायर बर्थ इज ए हायर लाइफ नूतन जन्मर अनुभूति आमान को पापर प्रलोभन उपरे रक्षा पाइबा निमन्ते सहाय्य करिथाय जदि आमने पुरातन प्रकृति को आम उपर राजत्व करिबा पई अनुमति देबु नाही जदि आमे देबु ताले पराजित हबो आमने जेते बहाना देखाइले मध्य निज पाप निमन्ते आमे आ कहा को दाय करि पारिबा नाही एथे निमन्ते आमे निजे दायी अटु आमर निजर लालस आम को प्रलोभन ओ पाप आड़ को बाट कड़े एथिपाई ईश्वर दायी नुहंती से प्रिय प्रभु लोक मैंने आज जदि आम पाप परे प्रलोभन परे विजय लाभ करने चाहूँ ताले आसु आम निज को देखो निजर आत्मिक जीवन को देखो जो दिन आम जीशु ख्रीष्ट को ग्रहण कलु जीशु ख्रीष्ट आम को निजर जीवन दे पुनर्जन्म दे ऐश्वरिक जन्म दे ऐश्वरिक स्वभाव दे नूतन स्वभाव दे आमर चतुर्दिग को देखो ए चतुर्दिग देखा द्वारा आम एक जापर जे आमर परमेश्वर केते उत्तम अटंती से आम ठार कौन से मंगल विषय अटकई न था से आप भयकारी मान आप प्रेमकारी मान कौन उत्तम विषय अटकई न था प्रथम आम एक देखो आसो आम ईश्वर विचार पर आम ध्यान दू प्रत्येक कर्म को से दिने विचार आणवे से आज प्रलोभन पर विजय लाभ चाहूँ आसो मैंने प्रभु आड़ को दृष्टिपात करूँ
ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଆଡ଼କୁ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରୁ, ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବିଚାର ଆଡ଼କୁ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରୁ ଏବଂ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଉତ୍ତମତା ଆଡ଼କୁ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରୁ ଏବଂ ପ୍ରଭୁ ଯେଉଁ ଐଶ୍ୱରିକ ସ୍ୱଭାବ ଆମମାନଙ୍କୁ ଦେଇଛନ୍ତି ସେଥିପ୍ରତି ଆମମାନେ ଦୃଷ୍ଟି ରଖୁ, ଆଉ ତେବେ ଆମେ ପ୍ରଲୋଭନ ଉପରେ ବିଜୟ ଲାଭ କରିବାକୁ ସକ୍ଷମ ହେବା।